नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल एजुकेशन प्रो में। आज हम बात करेंगे इंडियन रेलवे में जो नौकरी करना चाहते हैं या इंडियन रेलवे में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए इंडियन रेलवे में भर्ती आ चुकी है, जिसके पद हैं 4499 रुपये। योग्यता क्या रखी गई है, आयुष में क्या रखी गई है, नोटिफिकेशन क्या रखे गए, ऑनलाइन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, क्या फॉर्म फीस रखी है। कृपया संपूर्ण जानकारी के लिए हमारा वीडियो अंत तक देखें। एक बात मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, अगर आप यह वीडियो देख लेंगे तो आप और वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। नॉर्थ रेलवे यानी 4499 नॉर्थ मतलब उत्तर पश्चिमी रेलवे में भर्ती नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इन पदों के ऑनलाइन फॉर्म 16 अगस्त 2020 से 15 सितंबर 2020 तक भरे जाएंगे। लंबे समय के बाद ये नॉर्थ रेलवे की सबसे बड़ी भर्तियों में से एक है। भर्ती का आवेदन शुल्क क्या है? आवेदन शुल्क 100 रुपये रखा गया है। तो 44 से निम्न पदों पर योग्यता इस बार की योग्यता अलग अलग है। योग्यता 10वीं पास है। इसके अलावा संबंधित पोस्ट में डिप्लोमा होना जरूरी है। अभ्यर्थी की आयु सीमा अगर 1 सितंबर 2020 को 15 वर्ष या 24 वर्ष होनी चाहिए और आरक्षित वर्ग जैसे SC ST अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति उम्मीदवारों को 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। इसके अलावा अति पिछड़ा वर्ग यानी OBC को 3 वर्ष और दिव्यांग यानी भूतपूर्व सैनिकों के लिए 10 वर्ष की छूट दी जाएगी। नॉर्थल रिक्वायरमेंट 2020 की योग्यता सभी पदों के लिए अलग अलग है। रखी गई अभ्यर्थी पास 10वीं पास मार्कशीट जिसके लिए और उससे संबंधित जिस ट्रेड में आप जाना चाहते हो उस संबंधित डिप्लोमा होना जरूरी है। नॉर्थल रेलवे में 2020 के लिए 4,999 रुपये एप्लीकेशन फीस सामान्य और OBC के लिए 100 रुपये रखी गई है, जबकि SC ST महिला कैंडिडेट के लिए फीस नहीं है। ये देखो पद वाइज दिए गए हैं। इसमें देखो वर्कशॉप के लिए 970 यानी बिहार के लिए 970, पश्चिम बंगाल वर्कशॉप के लिए 493 और आसाम के लिए 435 और आसाम के लिए 1302 और आसाम डिस्ट्रिक्ट तिनकुला के लिए 484 ये पद दिए गए हैं। टोटल पद कितने हैं? 4499 पद हैं। अब इसमें क्या प्रोसेस है? 10वीं पास होने चाहिए। इसके साथ इस पद में आवेदन कर रहे संबंधित डिप्लोमा जरूरी है। आप जिस जैसे इलेक्ट्रिशियन में जाना तो इलेक्ट्रिशियन में डिप्लोमा, फिटर में जाना चाहो तो फिटर में डिप्लोमा मतलब ITI होने जरूरी है। भर्ती के लिए सिलेक्शन प्रोसेस लिखित परीक्षा होगी। इसके बाद इंटरव्यू नहीं होगा। भर्ती डायरेक्ट मेरिट के आधार पर होगी, यानी मेरिट के आधार पर होगी, इंटरव्यू नहीं होगा। साथ ही पूर्व अभ्यर्थी 10वीं में डिप्लोमा और कम से कम 10वीं में 50% अंक होने अनिवार्य हैं। और नॉर्थ रेलवे 2020 अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करना होगा। ऑनलाइन आवेदन करने से पहले व्यक्ति को ऑफिशियल नोटिफिकेशन अच्छी तरह से पढ़ लेना होगा। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन किया जा सकेगा। ऑनलाइन देखो फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं 16 अगस्त 2020 से। ऑनलाइन फॉर्म एंड हो रहे हैं 16 सितंबर 2020। तो मतलब 1 महीने के अंदर आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो या कोई भी गवर्नमेंट भर्ती से आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।